खोखली मरू आहे बे काय नाही नहीं महाराज बे हार्ट अटैक नहीं आ रहा है खोखली है खोखली खोकली है गोली का गोली नहीं पिता पिता लगता है गोली नहीं मत पियोगी मत पुली भी थी एक गिलास पुली वाला आन दोगे मत है बोलने से भाई कुतरी सन खा तो तक गोली के नहीं खाऊंगा पिता पिता गोली खाओ चल खा रही तो मरो के मुद के खाओगे मरने नहीं क्या मेरे को ही फायदा है फायदा तुम्ही मरने से क्या 2000 रुपया करूंगी खुद से दूध लिया पड़ाऊंगी इसका आएगा तेल चेक होगी खाओ दल का नहीं तुम मराओ नहीं बट मेरे को क्या